गांव के किनारे वही पुराना तालाब था, लोगों के कहने पर खामोश तालाब कहलाता। तीन दोस्त मोहित, पवन और सुदीप हर शाम जाल लेकर वहां आते, हंसते खेलते पुरानी यादें ताजा करते। एक सर्द शाम, हवा बहुत ठंडी थी और तालाब पर सघन धुंध थी, जैसे पानी और हवा ने मिलकर कुछ छिपा रखा हो। जैसे ही उन्होंने जाल फेंका, पानी के बीचों बीच एक धीमी परछाई, उभरी परछाई की आंखों में कुछ मानवीय था, पर घर से बाहर एक अजीब सी लाल चमक। मोहित ने पहले तो मजाक समझकर सिर हिलाया, पवन ने दीपक बढ़ाया, पर जब दीपक की लौ के पास परछाई ने उंगली जैसी झलक दिखाई तो सर्द कपकपी उठ गई। सुदीप ने कहा, चलो लौटते हैं, मगर मोहित ने जाल खींचना जारी रखा। तभी जाल के साथ कुछ भारी सा उठा, कोई ठंडा नम वजन, जैसे कोई आत्मा जाल से चिपक गई हो। जाल खींचते खींचते सुदीप असामान्य रूप से चिल्लाया और हाथ फिसल गया। पवन ने उसे पकड़ने की कोशिश की, पर पानी जैसे जकड़ गया। सुदृढ़ सी आवाजें, किसी के गुनगुनाते सांसों की तरह। मोहित ने दोनों की तरफ झटका दिया, पर पवन का हाथ फिसलते ही सुदीप पानी में डूब गया। उसके चेहरे पर कोई भय नहीं, बस बहुत गहरी शांति, और फिर वह गायब हो गया। मोहित और पवन ने घंटों तालाब की सतह को देखा, लेकिन सुदीप वापस नहीं आया। अगले दिन गांव में सच्चाई फैली। सुदीप की लाश नहीं मिली, पर तालाब के किनारे उसके जूते मिले। लोग कहते रहे कि तालाब रात को रोता है। कुछ बूढ़े बताते कि सालों पहले वहां एक अकेला मछुआरा डूबा था और उसकी आत्मा आज भी कुछ तलाशती है। मोहित और पवन दोनों बदल गए। मोहित रोज सुबह तालाब पर जाकर चुपचाप 2-3 फूल डालता, और पवन अक्सर थके से ढूंढता रहता कि कहीं सुदीप वापस ना आ जाए। रातों में तालाब पर अब भी हल्की सी रोशनी दिखाई देती है। कभी कभी कोई धीमी खाली सी हंसी भी सुनाई देती है। गांव वाले मुंह में दुआ लेकर कहते हैं, तालाब की चुप्पी के भीतर कुछ बाकी रह गया है। और जहां भी वो दोस्त मिलते हैं, उनकी आंखों में वही सवाल चमकता है, क्या सुदीप सचमुच खो गया, या तालाब ने उसे किसी और दुनिया में बुला लिया।